अभी मैं भाईंदर से आया हूँ, 4 घंटे से बस से जा रहा हूँ, लेकिन आज से ट्रेन चालू हो गया तो 1 घंटे में आ गए। काफी राहत हो गई। अच्छा लगा, ट्रेन चालू हो गए। कुछ ही लोग रेलवे में सभी को अलाउ नहीं किया है। सबको अलाउ नहीं किया है, खाली गवर्नमेंट जो इमरजेंसी ड्यूटी है उनको ही अलाउ किया है। क्या ट्रेन में सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान दिया? हाँ, सब सोशल डिस्टेंस से भी बैठ रहे। मैम अपना नाम बताइए प्लीज। स्वाति हेडकर। सॉरी मैं आपसे जानना चाहिए आप कहाँ से आ रहे हैं? मैं गोरेगांव से आ रही हूँ। काफी दिक्कत हुई थी पहले आने में, काम पे आने में। जी जी। अब क्या मतलब सर्विस क्या करते हैं? अभी बहुत कन्वीनियंट हो गया है, अगर ट्रेन चालू हो गया है तो। काफी राहत हो गई है। जी हाँ, मैम ट्रेन में, लोकल ट्रेन में सोशल डिस्टेंसिंग कितना ध्यान दिया जा रहा है? बहुत बहुत किस सभी तरह से लोग बैठ रहे हैं? एक एक सीट पे एक एक बैठ रहा है और सभी के मुंह पे मास्क है।